अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। कराची एक बार फिर खबरों में। 10 बसों के बाद 40 नई बसें। कराची जो पूरे मुल्क को पालता है, पूरे मुल्क को रेवेन्यू जनरेट करके देता है। 70% रेवेन्यू वफाक को जनरेट करके देता है, 95% रेवेन्यू सूबे को जनरेट करके देता है। लेकिन वो कराची, उसको जब 14 सालों में कभी 10 बसें मिलती हैं और कभी 40 बसें, और उस पे भी जो सियासी स्टेक होल्डर्स हैं, सियासत करते हैं और शादियाने बजाते हैं। वो कराची जो दुनिया का 7वां बड़ा शहर है, वो कराची जो पूरे मुल्क को चला रहा है, पूरे मुल्क के लोग कराची का रुख करते हैं। लेकिन कराची क्यों वफाक और सिंध की तरजीहात में शामिल नहीं? यहाँ के जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं या कराची की सिविल सोसाइटी है, बिज़नेस कम्युनिटी है, वो भी इस शहर को क्यों नज़रअंदाज करती है? वो शहर जो एक माँ की हैसियत रखता है और सब स्टेक होल्डर्स का दुख दर्द समझता है, उनको उनके बिजनेसेस हों, उनके करियर्स हों, यहाँ से डेवलप होते हैं। लेकिन उसके बावजूद ये शहर सबों हाली का शिकार है। और अगर गुज़श्ता 20 सालों का इस शहर का तजिया करें तो इसमें डेवलपमेंट नहीं हुई और ये शहर पत्थर के ज़माने में चला गया। और आज भी ये शहर किसी गाँव गोट का मंजर पेश कर रहा है। वो कराची जो 70s का कराची था, वो कराची जिसको दुनिया जानती थी, पहचानती थी, वो कराची अब क्यों नहीं रहा? इस कराची में मेगा प्रोजेक्ट्स हमें नज़र नहीं आते। सिंध हुकूमत बार बार ये कह रही है, 14 साल हो गए मुसलसल सूबे में हुकूमत करते हुए। एक NICVD है जो बार बार गिनवाया जाता है, जो कि बहुत अच्छी काविश है और उसको मीडिया समेत तमाम लोग अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन इसके अलावा अगर हम देखें तो शहर में सिंध हुकूमत की तरफ से मेगा प्रोजेक्ट्स नहीं दिए गए। वफाकी हुकूमतों की अगर हम बात करें तो मेगा प्रोजेक्ट्स नहीं। वो शहर जहाँ ट्राम चलती थी, जहाँ पे रेलवे का बेहतरीन सिस्टम था, जहाँ ट्रांसपोर्ट थी, आज वहाँ हमें चिंची रिक्शे चलते हुए नज़र आ रहे हैं। और अब एक और मजाक किया जा रहा है कि कराची को हमने तोहफे दिए 20-40 बसें। क्या कराची के साथ ये मजाक नहीं है? और वो भी इतने 5 सालों के बाद कराची के अवाम को आप छोटी सी एक टॉफ़ी दे के फिर उस पर आप शादियाने बजाते हैं। क्या वजह है कि कराची सिंध और वफाक की तरजीहात में नहीं है, और इवन कराची वालों की तरजीहात में भी नहीं है? इसकी क्या वजह है? इन तमाम इश्यूज़ पे बात करेंगे। और ख़ास तौर पे हम बात करेंगे कि कराची इग्नोर क्यों हो रहा है। 2018 में जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म नहीं थे, आखिरी जलसा उन्होंने कराची बाग जिनाब में किया, तो वो कहते थे कि कराची चलता है तो मुल्क चलता है। उन्होंने अपनी उस स्पीच में ख़ास तौर पे कराची के लिए 14 नुकात पेश किए थे, जिसमें उन्होंने कहा था बेहतरीन बलदियाती निज़ाम लेके आएंगे, ट्रांसपोर्ट का सिस्टम होगा। लेकिन 3 साल वफाकी हुकूमत को भी हो गए। कराची ने वज़ीर-ए-आज़म दिया, कराची ने सदर दिया, 14 MNA 26 MPs दिए, लेकिन उसके बावजूद आज भी कराची नज़रअंदाज है। और इस जो 40 बसें हैं, इन पे जो आज सियासत की जा रही है, ये भी साबिक़ा हुकूमत मुस्लिम लीग नून का ये प्रोजेक्ट था। अच्छी बात है कि इस प्रोजेक्ट को कैरी फॉरवर्ड किया गया, सिंध हुकूमत ने इस पे ताउन किया। और इसके बाद आज हम देख रहे हैं कि कम अज़ कम 40 बसें इस शहर को आईं। लेकिन इस पे तमाम स्टेक होल्डर्स को इस तरह जश्न नहीं मनाना चाहिए था। उनको तो कराची वालों से माफ़ी मांगनी चाहिए थी कि हम आपकी खिदमत नहीं कर सके। कराची ने 2013 में 8.5 लाख वोट दिए, उस वक्त जब कराची में MQM का तूती बोलता था। कराची ने 2018 में MNAs MPs दिए, वफाकी हुकूमत बनाई और वज़ीर-ए-आज़म को यहाँ से जितवा के भेजा, लेकिन कराची फिर नज़रअंदाज हुआ। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबे में मसलसल 14 साल से हुक्मरानी कर रही है। MQM ने इस शहर में 35 साल हुक्मरानी की, इन आउट उनका लगा रहा, लेकिन कराची की खिदमत नहीं की। क्या वजह है कि कराची इग्नोर होता रहा? लेकिन कराची ने किसी को भी इग्नोर नहीं किया। कराची ने पूरे मुल्क को पाला और ख़ास तौर पे कराची से बाहर से जो लोग आए उनको भी अपनाया। लेकिन कराची आज भी तरस रहा है कि कराची डेवलप हो। आपको याद होगा आज से 1.5 साल पहले जब बारिशें हुई और उन बारिशों की वजह से कराची डूबा, उस वक्त औरंकी भी डूबा, DHA भी डूबा, बहरिया माफ़ कीजिएगा नया नाज़माबाद भी डूबा, और जगह जगह आपको पानी नज़र आया। फिर आर्मी चीफ आए, वज़ीर-ए-आज़म आए, उन्होंने कहा ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के तहत 3 साल में कराची डेवलप होगा, डेवलप चाहिए। लेकिन 1.5 साल गुजर गए, कराची डेवलप होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। क्या वजह है? इस पर बात करेंगे। हमारे साथ आज बहुत ही ज़बरदस्त पैनल मौजूद हैं।